ऑलराइट गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल एवरीवन। आई होप यू गाइस आर डूइंग एब्सोल्युटली फाइन। तो आज है हमारा डे 3 इन दुबई। तो आज है हमारा बुर्ज खलीफा। आज हम कवर करेंगे बुर्ज खलीफा, जो टॉप पे जाएंगे। और हमारा बुर्ज खलीफा का टाइम है शाम के कुछ टाइम है, उसकी टिकट शाम की हैं। एंड उससे पहले हमें घूमने जाना है। पहले कहीं घूमने जाएंगे, देखेंगे कहाँ जाएंगे। तो लेट्स गो, लेट्स स्टार्ट द ब्लॉग। ऑलराइट, टैक्सी में बैठे थे तो डिस्कशन चल रही थी कहाँ जाए। तो डिस्कस करने के बाद हम लोग आए हैं इधर दुबई फ्रेम। तो दुबई फ्रेम अभी हम आए हैं। आवाज़ आ रही है ना, पता नहीं मेरे को, तो मैं तो बोलता रहूँगा। तो दुबई फ्रेम हम आए हैं एंड देखते हैं अब क्या करना है। अभी टाइम तो वैसे काफ़ी हो गया हुआ है। हमने दुबई बुर्ज खलीफा भी जाना है, तो देखते हैं कैसे। ऑलराइट, तो टैक्सी से चल के हम आ गए हैं आगरा स्टेशन पे। इस बोर्ड में बैठ के हम लोग जाएंगे गोल्ड सूक, उस तरफ ऑपोजिट साइड है इधर से। लेट्स गो, चलते हैं। अभी पहले मार्केट एक्सप्लोर करना थोड़ी। दिस मार्केट इज़ नोन एज स्पाइस सूक। काफ़ी स्पाइसेस वगैरह इधर मिल जाएंगे आपको। मगरमच्छ के लिए बहुत सुना है। आगे हम गोल्ड सूक में। गोल्ड सूक का मेरे पीछे है। करीना कपूर की सारी जगह मोटो है। वही मैं अनिल कपूर और करीना कपूर ही छा रहा हूँ। सारी ये गोल्ड की शॉप। ऑलराइट, तो अब हम जा रहे हैं दुबई एट द टॉप। 7 बजे का टाइम था, 7:10 हो चुके हैं। देखते हैं क्या बनता है, कांड ना हो जाए। लेट्स गो। ऑलराइट, एंट्री तो हमारी हो चुकी है। वो कहते हैं हम ना आपकी वाइन्स की ना बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत बड़े फ़ैन हैं, तो आप चले जाओ।
फर्स्ट टाइम इन बुर्ज खलीफा। मतलब बहुत अच्छा एक्सपीरियंस लग रहा है ब्लॉगिंग करते हुए यार। ये पीछे व्यू देखो एक बार, बहुत बहुत प्यारा लग रहा है आप सबके साथ ये शेयर करते हुए। मतलब जस्ट लुक एट दैट यार, क्या व्यू है। अमेजिंग। अभी मैं आपको और दिखाता हूँ। अभी मैं बस इस व्यू को एंजॉय कर रहा था आपके साथ। तो बुर्ज खलीफा से आ चुके हैं हम नीचे वापस। अभी बैठे हैं फाउंटेन शो जहाँ पर होता है वो एरिया में, और फाउंटेन शो शुरू होने वाला है क्योंकि वही जो लाइट्स हैं वो जगमगा रही हैं, मतलब इंडिकेट करता है कि फाउंटेन शो शुरू होने वाला है। सो ये देखो बुर्ज, एंड ये देखो फाउंटेन शो की शुरुआत हो चुकी है। लेट्स शो यू। ऑलराइट, तो अब नीचे आके हमने थोड़ा भोजन डिनर वगैरह किया। डिनर में आज मन था पिज़्ज़ा और KFC वगैरह खाने का, तो हमने वही खाया, बर्गर पिज़्ज़ा वगैरह। हमने फाउंटेन शो देखा, बहुत मज़ा किया। अब वी आर गोइंग टू द नियरेस्ट टैक्सी पॉइंट। बहुत अच्छे लोग हैं यार यहाँ पे। तो एक तो ब्लॉगिंग फ्रेंडली है सारे। नियरेस्ट टैक्सी पॉइंट पे जा रहे हैं नाउ। लेट्स गो। होटल रूम में जाके बात करूँगा मैं आप सबसे। लेट्स गो।